एक बार फिर कोविड देश में अपने पैर पसार रहा है। इसको देखते हुए यह निर्णय लिया गया है कि सर्दी, खांसी और इन्फ्लुएंजा से गंभीर रूप से पीड़ित लोगों के कोरोना टेस्ट किए जाएंगे। वहीं मंडी मेडिकल कॉलेज में भारत सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त प्रदेश की पहली इंसाकॉग लैब स्थापित की हुई है, जहां संपूर्ण जीनोम अनुक्रमण की ओर से कोविड के किसी भी वेरिएंट का पता लगाया जा सकता है। वहीं बात करें तो पिछले 10 दिनों में प्रदेश में कोविड के केवल 2 मामले ही सामने आए हैं। इसे देखते हुए कहा जा सकता है कि हिमाचल में कोविड की स्थिति फिलहाल नियंत्रण में है, लेकिन सतर्क रहने की जरूरत भी है।